शुरुआत करते हैं एक गजल के कुछ अशारों से कुछ यूँ ठक हार कर वो घर में हैं घर में रहकर भी वो सफर में हैं बरसो पहले हुआ था इश्क उसे आज भी वो उसी असर में हैं एक लवज आएगा इस शेर में कमर रोशनी सब की सब है तुझी में और थोड़ी सी बस कमर में है और थोड़ी सी बस कमर में है और ये शेर बतौरे खास है किसी जिड़की या दुआ में नहीं जो मज़ा मा के जाके मर में है जो मज़ा मा के जाके मर में है हुआ बरबाद जो महबबत में जिकर उसका है वो खबर में है हुआ बरबाद जो महबबत में जिकर उसका है वो खबर में है हंस की चाल कागा चलना सके कर वही जो तेरे हुनर में है कर वही जो तेरे हुनर में है शुक्रिया बहुत ही एक मतलब कहते हैं कि किछ-कुछ गजलों के जो कुछ-कुछ शेर होते हैं बहुत ही खुपसूरत हो जाते हैं तो इश्क पे मैं नहीं लिखते हूं बहुत कम लिखते हूं शायद तजुर्बा जादा हो गया है तो मैं सिंदगी पे ही लिखती हूं तजुर्बात पे ही लिखती हूं तो कहना चाहूंगी कि तमन्ना पूरी करने का इरादा कह-कशा का था कह-कशा मतलब यूनिवर्स तमन्ना पूरी करने का इरादा कहकशां का था जमी खातिर गिरा था जो सितारा आसमा का था तेरे जाने से नींदों में खलल परना तो था लाजिम तेरे जाने से नींदों में खलल परना तो था लाजिम तेरे बाजू के तकिये में सुकू सारे जहां का था तेरे चुक्रिया तेरे बाजू के तकिये में सुकू सारे जहां का था और एक और कुछ शेयर पढ़ती हूँ आपके आगे कुछ रखती हूँ तरन्नो में करती हूँ इसको सारी उमर हम जिस्म सजाते रह जाते हैं अपना अंदर है ना उसको सजानी बाते हैं उसको भूल जाते हैं तो ये वो है कि चीज एक अनमोल नादानी में खोई रूह मैंने तन की निगरानी में खोई याद आई बन के आँखों में निशानी वो निशानी मैंने फिर पानी में खोई कामया भी मिल गई आसानी से जब शाइरी की रूह आसानी में खोई वो जल्दी कामयाभी मिलनी नहीं चाहिए किसी को युकी फिर वो गिराती भी उतने जितने, you know, the up you, the higher you go the more you will fall down मा सुनाती है कहानी उसकी सब को चीज बचपन की जो शैतानी में खोई मा सुनाती है कहानी उसकी सब को चीज बचपन की जो शैतानी में खोई रूह तुझको आखिरश हासिल हुआ क्या रूह तुझको आखिरश हासिल हुआ क्या अपनी जन्नत दुनिया ए फानी में कोई और मेरे भी एक नजम है मैं हर साल मुझे मैं मुझे लगता है मैं पहाडो की लड़की हूँ मैं वही मेरी रूह बसती है मैं वही जाती हूँ डेली में पैदा हो गई पली बड़ी यहाँ पर हूँ लेकिन पहाडो में मेरा दिल बसता है तो वो मुझे बुला लेते हैं कभी न को अपनी रूह का कुछ हिस्सा छोड़ाती हूं पहाडों में शायद इसलिए के पहाडों का कोहरा अपने आगोश में लेकर बहतर निगेदाश्ट करता है उसकी बारिश की नमी से आफताब की नजदी की और तारों की देखरेक से मेरे रूह के शिल्जक्नों को शिफा मिलती है कुदरत तो ओस की बुंदों को भी अता करती है पत्तों का बिस्तर मेरे उलजे हुए जहन और मेरे हारे हुए जिस्म की रूह के उस हिस्से को कितनी शफकत से सहलाती होगी कुदरत कभी तो चूटे हुए उस हिस्से को लेने आती हूँ हर साल और छोड़ जाती हूँ पहाडों में दुनियावी खंजरों से जखमी रूह का कोई और हिस्सा ताकि पहाड जरने कोहरा तारे और कुदरत की हर शेय पाक कर दे उसे आलोदगी से और मैं सामना कर सकूं दुनिया के दिये जखमों का पहाडों का सफर मेरे लिए हमेशा सुकूं का सफर रहा है शुक्रीए